नमस्कार, स्वागत है आपका इंडिया न्यूज 28 में। आइए बात करते हैं इस वक्त की बड़ी खबर की। मुड़िया खेड़ा के एक किसान की आवाज आखिरकार प्रशासन तक पहुंची। रायसेन में जहां 2024 में विद्युत मंडल के विजिलेंस विभाग ने जबरन प्रकरण बनाकर किसान को नोटिस थमा दिया था, तब से किसान दर-दर भटक रहा था। लेकिन जब किसान ने जिला कलेक्टर अरुण विश्वकर्मा से मुलाकात की तो मामला पूरी तरह बदल गया। कलेक्टर ने न सिर्फ किसान की पूरी बात गंभीरता से सुनी बल्कि मौके पर ही संबंधित अधिकारी को बुलाकर जमकर फटकार लगाई। कलेक्टर ने साफ शब्दों में 1 हफ्ते के भीतर समस्या का समाधान करने के निर्देश दिए, जो प्रशासन की संवेदनशीलता को दर्शाता है। एक तरफ जहां कलेक्टर की यह पहल सराहनीय है, वहीं दूसरी ओर सवाल उठता है कि आखिर क्यों विभागीय लापरवाही से एक किसान को महीनों तक परेशान होना पड़ा। फिलहाल किसान ने कलेक्टर का आभार जताया है और उम्मीद है कि अब उसे न्याय जरूर मिलेगा। इंडिया न्यूज 28 के लिए ब्यूरो चीफ राकेश जैन की रिपोर्ट। मामला है आपका? सर झूठा केस बनाया था मेरा विद्युत मंडल वालों ने। मेरी शटर चल रही थी डैम में से, आज भी डली है शटर, जान के जी चेक कर सकते हैं। और कलेक्टर साहब ने भी आदेश दे दिए इसको सही करो। कलेक्टर साहब ने क्या कहा, पूरी बात क्या कही? कलेक्टर साहब ने कहा है कि झूठा केस क्यों बना रहा है, किसान को क्यों मजबूर कर रहे हो। वो बोले कल सर मेरा 18 साल का एक्सपीरियंस है। अब विद्युत अधिकारी कहने लगे कि वो तो कल आप ऐसे बोलोगे, आपकी पहले तो बोल सुधारो, आपकी वातावरण को सुधारिए। और ऐसा कुछ नहीं है, किसान देख रहा है। आपने झूठा प्रकरण बनाया, उसको जांच करिए और उसको सही मतलब माफ़ करिए उसको। कलेक्टर साहब ने जो बात कही आपको कैसा लगा? ये अच्छा लगा सर, क्या लग रहा है आपको? बहुत अच्छा हो जाएगा मेरा काम। कलेक्टर साहब बात में विश्वास है? बिल्कुल बिल्कुल सर। क्या नाम है आपका? हरिशंकर धाकर, मुड़िया खेड़ा। किसान आपके पास आए थे और उन्होंने कहा था कि बिजली विभाग ने उन पर ज़बरदस्ती, बिजली विभाग ने उन पर छापा डाल के, आपने शायद उस मामले को अभी संज्ञान में लिया है, उसके बारे में थोड़ा सा। मुड़िया खेड़ा के कृषक आज आए थे जन सुनवाई में। उनका ये कहना था कि उनके द्वारा बिजली का कनेक्शन नहीं लिया गया, ना ही कोई अवैध रूप से बिजली ली जा रही है। इसके बाद भी बिजली विभाग के द्वारा उनसे राशि की उनको कोई नोटिस दिया है, तो उसमें बिजली विभाग के अधिकारियों को मैंने निर्देशित किया है कि आप एक बार परीक्षण करिए। अगर वास्तव में वहाँ पर जैसा कृषक बता रहे हैं कि अगर उनके द्वारा कोई बिजली का कनेक्शन नहीं लिया गया है और बिजली का उपयोग नहीं किया जा रहा है, और अगर गलती से त्रुटिवश उनको कोई नोटिस जारी हो गया तो उसको सही करें। और अगर वास्तव में उनके द्वारा बिजली का उपयोग किया जा रहा है तो उनको अवगत भी कराएं। इस संबंध में मौके पर जाकर के उनकी उपस्थिति में निरीक्षण करने के निर्देश दिए हैं और मुझे पूरी उम्मीद है कि अगले सप्ताह तक का वो जो उसमें समुचित कार्रवाई है वो उसमें निश्चित तौर पर होगी।